क्रिएटिव किरण चैनल को लाइक करना ना भूलें, शेयर करना ना भूलें और सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबाएं। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं। ये हम बनाएंगे आज इतनी बड़ी वॉल क्लॉक। इस फ्रेम पर ये टूटी फूटी है, वॉल से फाटे और मशीन यूज हो जाएंगी। और ये मैंने कुछ प्रिंट आउट निकाली है। ओके, 4-5 और ये प्रिंट आउट मैंने इस पर उतार लिया है। ओके, 017 अब ये होगी जो बोर्ड कटिंग करने वाले उनसे कट, और यहाँ में सब डिजिट मिल जाएंगे। इतना ठीक है हम ओके, इतना ठीक है ये। और प्रिंट आउट से मैंने ट्रेस कर यू ट्रेस किया है पेंसिल, इनको कट कर लिया पेंसिल से। ये बना, ये बनने के बाद ट्रेस कर लिया। ये डिजिट आएंगे, ये डिजिट पूरे इस पे लगेंगे। इस पे काला कलर मारूंगा मैं, और ये मशीनरी काटे यूज करूँ। अब ये डिजिट को कलर करने का देसी तरीका मैंने निकाल लिया है। ओके, इसके लिए करना क्या होगा, करना ये होगा, यहाँ को इसको डायरेक्ट इसमें एंड तक डीप करना है, बहुत ही प्यार से डीप करना है, निचोड़ लेना है। ओके, और ये ऐसे किसी तार में फंसाना है। ओके, वेरी गुड, ऐसे। ओके, मैंने इसको इसे फंसा दिया है। अब इसी तरह सभी के साथ करेंगे। यार भाई, इसमें ये डुबकी मारा। ओके, पकड़ दो उसे। अभी ये हमारे डिजिट सूख रहे हैं और इस तरह भी ये फ्रेम को खाली करना चालू है गीले कपड़े से। ओके, तो गीला कर लो और फिर कुरच कुरच कर निकालो। कोकोला है 7 अप है, जिसका टीन आता है 300 ml का। उससे हमने क्लॉक है उसका 250 ml वाला 7 अप। ये वापिस बहुत ही हल्का पतरा है और सॉफ्ट है।
उंगलियों से भी उसको शेप दे सकते। तो मैंने उससे स्ट्रेट कट कर लिया था, कलर कर लिया, कलर सूख गया है। अब ये जो पुराने क्लॉक के हमारे कांटे हैं, ये जो डायल है उसमें लगाने के लिए इसमें जो है ये यही फीडबैक है और पर फीडबैक। ओके, ये पुराने कांटे, तो पुराने कांटों को ही हमें सिर्फ आवर्स का कांटा, यानी एक आवर्स का कांटा और एक मिनट्स का कांटा, बस इतने ही चाहिए। सेकंड्स का कांटा हम नहीं यूज करेंगे। तो ये इसमें मैंने ये घुसा दिया तलवार की तरह और सेंटर में रख के दोनों तरफ से इसे रैप करते जाओ। इसमें देख सकते हो दोनों तरफ से रैप करके एक कांटा बन गया। तो एक छोटा एक बड़ा थोड़ा। ओके, और ये रही हमारी घड़ी। ओके, ये मैंने थोड़ा रफली एडजस्ट कर लिया, आपने पता तो कैसे किया। सबसे पहले जो पुरानी घड़ी थी उसमें से ये निकाल ले, स्टिकर वगैरह हो तो क्यों तो ये जो पॉइंट्स है ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है हमारे लिए। ओके, ये सभी पॉइंट्स, क्योंकि किस डायरेक्शन में, किस प्रॉपर एंगल में कौन सा डिजिट आना चाहिए, तो इसे हमने कुछ यूज सेंटर में चिपका लिया था। ओके, चिपकाने के बाद ये पॉइंट्स हमने जो है ट्रेस कर लिए इस पे। ओके, ट्रेस करने के बाद लंबी लाइंस खींच ली पूरी। अब लंबी लाइंस खींचने के बाद ये डिजिट कैसे एडजस्ट किए वो बताता हूँ। सबसे पहले इन चारों डिजिट को लगा लो, 12, 6, 9 और 3। इन चारों को लगाने के बाद बाकी डिजिट लगाने के लिए ये दोनों तरीके से सिमेट्रिक होने चाहिए। सिमेट्रिक माने ये देखो, ओके, दिख रहा होगा आपको, ये बराबर एक जैसी ऊंचाई पे हैं, ये दोनों भी एक जैसी ऊंचाई पे हैं। एंगल इनका सीधा ही रखना है, ये दोनों भी एक जैसी है, ये दोनों भी सेम वे। इनसाइड से लेते हैं हम, आउटसाइड से नहीं। आउटसाइड ये कहीं पे भी आने दो, उससे लेना देना नहीं। इनसाइड से ये देखो, ये दोनों एक ही लाइन में हैं, ये दोनों भी एक ही परफेक्ट लाइन में हैं। ओके, सेम 1 और 5 के साथ भी है। अब ये देखो, मेरा एक तो थोड़ा सा इस तरफ है तो मैं उसे एडजस्ट कर लूँगा। अभी चिपकाया नहीं, मैंने कुछ भी नहीं किया है, बस रख कर बता रहा हूँ मैं। और ये है 2 और 4, क्योंकि जब इस तरीके से ऐसी सिमेट्री होनी चाहिए बराबर और ऐसी होनी चाहिए, तो इनसाइड लेना है, आउटसाइड से नहीं। इनसाइड से चेक करना है। ओके, ये भी इस तरीके से इनसाइड से, ये भी इस तरीके से इनसाइड से, ये देख सकते हो बिना हिलाए। हाँ, ओके, ये देखो, थोड़ा ऊपर करके रखता हूँ कैमरा। ओके, ये कुछ अभी एक अच्छी क्लॉक, और इसमें थोड़ी सेटिंग करनी पड़ेगी मुझे, कुछ डिजिट्स परफेक्ट लाइन में करने पड़ेगी। ये देख सकते हो, काटे मैंने चिपका लिया, डायल लगा लिया है, होल कर के उसकी मशीन लगा ली है। और अभी इस पे बाद में पेंटिंग शेंटिंग होगी, अभी बाकी है। अभी मैं आपको लाइंस दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। हाँ, ये देखो, ये आपको दिख रही होगी लाइंस, ये दूसरी लाइन दिख रही होगी, अभी ये तीसरी 7 की लाइन दिख रही है। तो ये इसी तरीके से आपको परफेक्टली एडजस्ट करना है। अंदर से फिर से एक बार बता देता हूँ, अगर वर्टिकली ऐसा कर रहे हैं, हॉरिजॉन्टली तो हॉरिजॉन्टल ऐसे करना है, वर्टिकल ऐसे करना है। इनसाइड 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 इनसाइड, सॉरी मेरा कैमरा ऑफ हो, ये इनसाइड इनसाइड
इनसाइड। ओके, इसका भी इनसाइड और ये भी इनसाइड से सेम वे, इसे भी उस तरीके से अंदर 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 अंदर। तो ये एक परफेक्ट डायल की तरह दिख रहा है अभी। ओके, काफी पसारा करके रखा है मैंने मेरे घर में, देख सकते हो। ओके, तो अभी फाइनली सब कुछ रेडी है। ये फेविकॉल है और ब्रश है और पेंसिल है। मैं कर ये रहा हूँ, जैसे मैं ये 9 को बताता हूँ, मैं इनकी लोकेशन मैंने अभी ये परफेक्टली सेट कर ली है। ओके, इनकी जो लोकेशन है उसको मैं ट्रेस कर ले रहा हूँ थोड़ा सा इस पे। ओके, ये पेन नहीं पेंसिल है, आप पेन भी यूज़ कर सकते हो कुछ इस तरीके से। तो एक हाथ से मैंने कैमरा पकड़ ट्राइपॉड में नहीं लगाया। ओके, ये हो गया। ओके, तो आई होप आपको दिख रहा होगा, ये देखिए कर्व दिख रहा है आपको। उस हिसाब से अभी इसके पीछे हम लगा लेते हैं ये जो गन है, फेविकॉल है ये। फेविकॉल ये जो ब्रॉड साइड रहेंगी वहाँ बड़े धब्बे डालिए ताकि जब प्रेस करेंगे तो वो फैल जाते हैं। अभी इसको बराबर उसी मार्किंग पर रख दो। ओके, मैंने तो बराबर मार्किंग पे रख दिया है। ओके, सीधा भी है, चेक कर लेते हैं। ओके, ये बराबर सीधा भी है, कैमरे में भी देख लो एकदम सीधा डिजिट है। और कसा दबा दो तो देखो वो साइड से थोड़ा आया है, इसे हम कपड़े से पोंछ लेंगे। और ऐसे करते करते हमें पूरे डिजिट चिपका लेने हैं। ओके,